गाइस बाहर कितना बारिश आ रहा है देखो, और हम लोग अभी अंदर में जून मर रहा है। ये हमारा जिंदगी भाई। और अब कुछ बोलना चाहोगे? मूड नहीं है भाभी बोलने का, मूड नहीं है। सारा मूड खराब हो गया, दो बार केबल कट गया इधर, सारा मूड खराब हो गया। क्या करेगा? ये साला कोकलेंग ने काट दिया है 2 बार, अभी कोई नहीं खाएगा। रोंगुली रास्ता सारा मूड खराब कर दिया। इधर देखो, ओ मछली मर रहा है। जाए